यदि अत्यधिक तेज साउंड आपके कान में प्रवेश करती है तो साउंड वेव्स वास्तव में आपके कान के पर्दे को चीर सकती है। ऐसा इसलिए है क्योंकि इन साउंड वेव्स का आपके कान के अंदर हवा की तुलना में काफी अधिक प्रेशर होता है और जैसे ही यह दबाव बढ़ता है इससे कान का पर्दा फट सकता है, जिससे नाजुक झिल्ली फट जाती है। अचानक आप उस कान से सुन नहीं सकते क्योंकि एक दर्द भरा इंपैक्ट शुरू हो जाता है। फाइनल कान का पर्दा ठीक तो हो जाएगा, लेकिन इसे सामान्य होने में कुछ सप्ताह लगेंगे।